बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाहिद आटो होंडा सर्विस भावलपुर तो। हाँ जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों अज तुहानूं असीं दस्सांगे मोटरसाइकिल की क्लच प्लेट खत्म हो जाती तो वो की मसले बनते हैं मोटरसाइकिल के अंदर। तो क्लच प्लेट खत्म होने तो बाद तो मोटरसाइकिल दौड़ती है, ज़्यादा दौड़ती नहीं, क्यों नहीं दौड़ती, शोर ज़्यादा करती है, दौड़ती घट है, इसकी वजह की है, किस वजह तो इस तरीके ना करती है, वो बारे अज मुकम्मल वीडियो बना के तुहानूं दस्सांगे। तो साडी वीडियो मुकम्मल तवज्जो नाल सुनना तुसीं। दोस्तों सब तो पहले जो क्लच प्लेट खत्म होती है मोटरसाइकिल शोर ज़्यादा करती है, दौड़ती घट है। बाज़ घट मोटरसाइकिलों के क्लच सही तरीके नाल काम नहीं करते, बाज़ घट मोटरसाइकिलों के किक जी फ्री हो जाती है तो क्लच प्लेट खत्म होने की वजह तो किस वजह तो खत्म होती है ये भी दसांगे। तो दोस्तों सब तो पहले तुहानूं असीं दसांगे कि क्लच प्लेट खत्म क्यों होती है। खत्म इस वजह तो होती है मोटरसाइकिल जो इंजन आयल असीं चेंज करते हैं वो हल्की क्वालिटी का असीं मोटरसाइकिल के इंजन आयल चेंज करते हैं, जिहदी वजह तो क्लच प्लेट जल्दी उड़ जाती है, खत्म हो जाती है। दोस्तों सब तो पहले सानूं मोटरसाइकिल के अंदर जिहड़ा भी मोबाइल चेंज करना उस अच्छी क्वालिटी का और अच्छी कंपनी का चेंज करना चाहिए। तो उस तो बाद दोस्तों सानूं मोबाइल जिहड़ा 1000 किलोमीटर तो बाद लाजमी चेंज कर देना चाहिए। ज़्यादा देर मोबाइल चलाने के नाल मोटरसाइकिल का मोबाइल इंजन के अंदर सड़ जाता, जिहदी वजह तो मोबाइल सड़ने तो बाद उसका लेवल कम हो जाता। मोबाइल लेवल कम होने की वजह तो क्लच प्लेट को लुब्रिकेट नहीं मिलती, जिहदी वजह तो क्लच प्लेट जल्दी खत्म हो जाती है। दोस्तों दूसरे नंबर पर क्लच प्लेट जो खत्म होती है तो गड्डी शोर भी ज़्यादा करती है, दौड़ती घट आ, तो ना ही पेट्रोल की एवरेज सही तरीके मिलती है। तो क्लच प्लेट जो खत्म होती है एक क्लच कटोरा इनू कहते हैं, क्लच बॉक्स भी कहते हैं। दोस्तों ये कटिया जाता वा मोबाइल कम होने की वजह तो या मोबाइल खराब होने की वजह तो ये कटिया जाता, जिसकी वजह तो क्लच प्लेट सही काम नहीं करती। तो जो भी क्लच प्लेट खत्म हो या खराब हो गए तुसीं इनू लाजमी चैक करना। ये अगर खराब आ तो इनू चेंज करना। तो जो भी क्लच प्लेट पानी आ होंडा की एटलस होंडा की जैनियन क्लच प्लेट हो या FCC कंपनी की जापानी क्लच प्लेट, ये दो कंपनियों की क्लच प्लेट तुसीं लाजमी पवाओ। इन्हां तो इलावा होर किसी कंपनी की पवाओगे तो फिर थोड़ा जिहा जल्दी खत्म होने के चांस होंगे। ये जापानी क्लच प्लेट आउंदियां, ये देखो ये जापानी क्लच प्लेट आ, जो भी चेंज करनी तुसीं यही चेंज करवाओ। अगर ये नहीं करवा सकते तो तुसीं FCC की जापानी क्लच प्लेट भी पा सकते हो। हाँ जी दोस्तों, नाल ये प्रैशर प्लेट आ होंडा की जैनियन प्रैशर प्लेटा ये चेंज करो तो इंशाअल्लाह तुहाडी गड्डी हवा दे विच चलेगी। तो जो भी तुसीं चलाओगे इंशाअल्लाह गड्डी तुहाडी उड़ेगी, चलेगी नहीं उड़ेगी। एक जापानी क्लच प्लेटा पाउण दे नाल ते एक कटोरा रिपेयर करा लो या जैनियन पवाओ। तो अगर ये खराब हो तो जैनियन पवाओ या रिपेयर करवा लो, तो इंशाअल्लाह तुहाडी गड्डी हवा दे च उड़ेगी, चलेगी नहीं उड़ेगी। इस तरीके नाल मोटरसाइकिल चलेगा तेज़। तो हाँ जी दोस्तों, CD मोटरसाइकिल वास्ते FCC की कंपनी की जापानी क्लच प्लेट ये पानी चाहिए है। दोस्तों जो भी क्लच प्लेट जी है ना चाइना की ना पाओ, ज़्यादा कोशिश करो जापानी पवाओ या जैनियन पवाओ। तो जैनियन पवाओगे तो मोटरसाइकिल की लाइफ ज़्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है जी दोस्तों, वीडियो तुहानूं अच्छी लगे तो तुसीं इहनूं लाइक लाजमी करना, तो दूसरे दोस्तों नाल शेयर करना। तुहानूं उम्मीद है कि तुहानूं पता लग गया होना कि क्लच प्लेट जो खत्म होती है तो वो बहुत सारिया निशानियां होंदियां, मोबाइल की वजह तो भी खत्म होती है क्लच प्लेट। तो मोबाइल हल्का पै जाए जिसकी वजह से क्लच प्लेट खत्म हो जाती है। तो दोस्तों वीडियो तुहानूं अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब करना। दोबारा मिलेंगे नवी वीडियो के नाल, सानूं इजाज़त दिओ। अल्लाह हाफिज़।